फ्रेंड्स आज मोर गोटे बोट स्टोन 1000 आसी पहुँच जाइए चलतु अनबॉक्सिंग करवा मु ऑफर टाइम रे देख बिलियन ऑफर टाइम रे फ्लिपकार्ट रू 2000 रुपीज मगई आसन देखिए ता भर कौन केमती अच्छी। फ्लिपकार्ट बक्स ओपन कलापर से बोट्र बड़ बक्सटे तो देखा बड़ स्पीकर ना छोट स्पीकर कौन अच्छी देखा जाओ स्पीकर साइज तो बहुत बड़ देखा बोट्र गोटे स्टिकर लगी देखा जाओ एमती कौन स्पीकर अच्छी साउंड स्पीकर साइज तो बहुत बड़ लगुच देखिकी जाओ केमती कौन आसूँ पुणी आहु गोटे स्टिकर ये अच्छी स्पीकर बहुत देखा बहुत इंटरेस्टिंग लगे इंटरेस्ट बहुत अधिक हो गला बहुत बड़ साइज स्पीकर टे तो अच्छी किंतु ये हूँ आपर बॉक्स स्पीकर और एक्सेसरीज कौन अच्छी देखीदबा एक्सेसरीज अच्छी गोटे डाटा केबल या चार्ज करेंगे टाइप यूएसबी टाइप बी आ गोटे 3.5 mm जैक द्वारा कनेक्ट करेंगे आम तो ब्लूटूथ अच्छी आउ किसी डॉक्यूमेंटेशन वारंटी कार्ड यूजर मैनुअल एमती किसी अच्छी जोटा कि आम किसी आवश्यकता ना आपको थईदेवा रखा साइड्रे आसतु बॉक्स को देखा साइज तो बड़ अच्छी आउ हल्का भी अच्छी बॉक्स गोटे भल हैंडल टी भी देती जहाँ को क्यारी करें सुविधा ये हूँ आमर बेस रेडिएटर यार साइज बहुत अच्छी एठी पछपटे तक गोटे जहाद्वारा कि आप चार्ज करेंगे 3.5 mm जैक गोटे ऑडियो जैक अच्छी गोटे इंडिकेटर चार्जिंग इंडिकेटर अच्छी ये ये हूँ स्टैंड रबर आठी तार ब्रांडिंग रही जाइए दुईटी बड़ बड़ साइज स्पीकर जहाँकि 7 वाटर बोली मेंशन अच्छी ये 7 तो 14 वाटर स्पीकर ये तार कंट्रोल पैनल रही पावर बटन ऑन ऑफ एंड प्ले पॉज एका संगे वॉल्यूम अप एंड डाउन मोड चेंज करने सुविधा अच्छी एपट नीट एंड क्लीन किसी नहीं तो ये हूँ बोट स्टोन 1000 अनबॉक्सिंग देखु लाइक करूँ शेयर करूँ वीडियो को सब्सक्राइब करूँ।